Okay, students, Elc Awan campus is the best. Elc Awan campus is the best. Elc Awan campus is the best. Pakka? Yes. Are you sure? Yes. Why Elc Awan campus is the best? Why you are shouting with that word that Elc Awan campus is the best, best, best? क्यों आप लोग कह रहे हो भाई? Elc Awan campus को आप लोग क्यों बेस्ट बना रहे हो? वजह क्या है? तो आपको इन सब का फायदा हो रहा है? yes. पक्का? yes. आप लोग अपनी राइटिंग को इम्प्रूव कर रहे हो? yes. आप लोग अपनी तजवीद इम्प्रूव कर रहे हो? yes. आप लोग अपनी स्पीकिंग को इम्प्रूव कर रहे हो? yes. अच्छा बोल रहे हो इंग्लिश? yes. चले फिर टुडे बोल के बताएं जैसे मैं बोल रही हूँ. टुडे, वेडनेसडे. वाओ, इसका मतलब आप लोग ज़्यादा टैलेंटेड हो. चलें फिर भाई अपने अपने लिए क्लैपिंग करें.